சீன் தயாரிப்பில் கிருஷ்ணா மாரிமுத்து இயக்கத்தில் ஹரிஷ் கல்யாண் நடிக்கும் தாராள பிரபு மார்ச் 13 முதல் உலகமெங்கும். 11 ப்ரொடக்ஷன் ஸ்ருதி திலக் வழங்கும் சிபி சத்யராஜ் நடிக்கும் வால்டர் மார்ச் 13 முதல். I'll come, Derek ji. I'll come to your point. Sir, दो चीजें. एक तो इस ये हम जानते हैं कि बहुत ही महत्वपूर्ण ऑर्डिनेंस है. ये भी जानते हैं कि लैप्स अगर हो गया तो अभी सेशन के बीच में इसको दोबारा ऑर्डिनेंस इशू नहीं कर सकते हैं. लेकिन दो महत्वपूर्ण इशू मेरे कुली ने उठाए कि पाँच दिन पहले ये तय हुआ था कि आज के दिन दिल्ली डिस्कशन में आएगा 11 तारीख को. उस दिन इस बिल के बारे में कोई चर्चा नहीं हुई, तो 5 दिन पहले भी नहीं बताया. फिर आज की बिजनेस में भी नहीं लगा था, दोपहर के बाद ये बिजनेस में लगा. उसके बाद भी हम चाहते हैं कि ये ऑर्डिनेंस पास हो जाए, लेकिन मुझे अभी आपने मान लिया डिप्टी चेयरमैन साहब, आपने बताया कि ऑर्डिनेंस की अवधि परसों खत्म हो गई, हो जाने वाली 13 तारीख को. एसेंट मिल रहा है, एसेंट मिल रहा है, उसके पहले की प्रक्रिया या प्रक्रिया सब प्रक्रिया मैं बिल्कुल अच्छी तरह से जानता हूं, इतने साल पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर रह के. उस दिन अगर इसकी कल खत्म हो रही थी, आई वॉज गिवन टू अंडरस्टैंड कि कल खत्म हो रहा, तो तब तो आपको एक रात जरूरी चाहिए, क्योंकि आप यहाँ पास करके सीधे मिनिस्ट्री से और सीधे राष्ट्रपति जी को कह नहीं सकते हैं. आज तो आपको तो 24 आवर्स माननीय राष्ट्रपति जी को देने हैं. तो मुझे ये मालूम था कि कल खत्म हो रहा था, तो मैं आज के लिए भी तैयार था. लेकिन चूंकि अगर परसों खत्म हो रहा है, तो परसों तक के लिए बहुत टाइम है. अगर ये कल हम सुबह पास करेंगे और दोपहर के बाद आप दिल्ली लीजिए, उसमें मेरे ख्याल में मेरे कलीग मान जाएंगे. पहला आइटम, डू वी एग्री दैट? तो अगर हम कल सुबह 11 बजे माननीय फ्रांस मिस्टर जी, अगर हम, मैं यहाँ नोट कर रहे हैं, पॉजिटिव नोट कर रहे हैं, अफर्मेटिव नोट कर रहे हैं हमारे नोट, कि अगर कल हम 11 बजे बाकी चीज़ों को अलग रख के आपके दो बिल लंच तक हम पास कर देंगे और 2 बजे हम दिल्ली पे डिस्कशन करेंगे, तो हमारे साथियों को भी कोई आपत्ति नहीं होगी. और जो आज के लिए हमने 267 दिया है, उसमें भी बाधा नहीं पड़ेगा और ऑर्डिनेंस भी पास होगा, माननीय राष्ट्रपति जी की अनुमति भी मिल जाएगी. मेरे ख्याल में मैं दूसरा बीच में मिडवे सॉल्यूशन आपको देता हूं, वरना कुछ नहीं होगा. So I'm actually indeed very grateful that the leader of the opposition, Azad Saab, sahi bol rahe hain Vishay. And I also take into cognizance Honorable Member O'Brien's words that why didn't you put it earlier in the schedule of business. I want to humbly submit, it's not to contradict their point, but I want to humbly submit that this bill, even as the ordinance is in place till tomorrow, and I had highlighted the fact that I need at least 12 hours before I approach the Rashtrapati ji on this. I just want to place it in the record here that this was being considered by the standing committee, and as soon as the committee's report had come, that day itself we had approached the Lok Sabha and it got passed. Yes, in the morning itself this could have been discussed, I agree, I concede that point. And I must appreciate Asad ji, because he was very gracious enough to point this point out and said that he will definitely like to cooperate in the interest of the legislation. And I appreciate his gesture, but I would humbly submit that the House please do take this into consideration. Sir, my only request is, both these ordinances were passed. I fully agree that it should have been included in the regular list of business. Yes. No, please, please. And because
because Lok Sabha could pass only on Friday at around 2 o'clock, and by that time the Raj Sabha was adjourned. So that's why it was circulated well in advance, but only it is brought in supplementary list of business. My appeal is, since both the ordinances are lapsing on 13th itself, so instead of doing it tomorrow, as it is, we are discussing other issues tomorrow. I appeal to all opposition members, all parties, that today let it be taken, and tomorrow we can discuss in length all the whatever the opposition wants. Just let me. I'll come. Derek ji ne jo point uthaya tha, I'll just reply to that. यह बिल लोकसभा में फ्राइडे को पास हुआ. आप जानते हैं हाउस नहीं चल रहा था. जब फ्राइडे को पास होने के बाद देन इट हैज टू बी रिपोर्टेड हियर बाय सेक्रेटरी जनरल, तभी रिवाइज्ड उसमें बिजनेस में सप्लीमेंट्री बिजनेस में आएगा. इसलिए और बिना हाउस की अनुमति के ये लग नहीं सकता. इसलिए लेट अस लुक फॉर रिकंसिलिएशन. We are not making a big issue. For 5 days, we've been asking for a discussion on healing Delhi. We're not getting it. I'm not getting into egos here. The leader of the opposition has made a genuine statement on behalf of all in the opposition. Yes. What earth will fall down tomorrow that there is... Tomorrow, well, you bring it, we're all saying this. There has to be some give and take. Otherwise, last minute, make a telephone call, meet us. We want this house to run. We want this ordinance to become, not to lapse. We are cooperating. But we want this house to run. Why is the government having this big arrogance that, you know, we'll show you our way? We don't want it to run that way. Tomorrow he has Derek ji, Derek ji, Derek ji, just. Please, just. Again, I'll appeal to LOP. मेरे ख्याल में आपको बहुत अच्छा cooperation सारी opposition की तरफ से मिला. और जिसमें आपकी श्योरिटी है 1 बजे तक ये बिल पास होगा. उसके बाद बहुत समय 24 घंटे हैं माननीय राष्ट्रपति जी के, नॉट ओनली फाइनेंस मिनिस्टर 12 घंटे, मैं कहता हूँ 24 घंटे हैं, 36 घंटे हैं इस बिल को पास करने के लिए. तो आपका सुबह दोपहर से पहले ये बिल पास हो जाएगा, ये हम गारंटी आपको देते हैं. दिस द फर्स्ट आइटम. अब ये प्रॉब्लम सरकार की रहती है, हर वक्त प्रेस्टीज पे, तो आप फिर काम खराब कर लेते हैं. सर, लेट मी जस्ट ऐड वन थिंग फॉर क्लैरिटी. सर किसी ने मैं तो इकोनॉमिस्ट नहीं हूं, मैं तो किसी इकोनॉमी सब्जेक्ट पे बोलना वो नहीं बोलता. हमारे लोगों को जिनको बोलना है बिल पे, उनको अभी मैं चिदम्बरम जी को अभी बिल मंगा के दिया, क्योंकि ये सुबह की बिजनेस में लगा नहीं था. अगर ये आज के बिजनेस में लगा, अब मैं चिदम्बरम जी को कहूंगा बोले तो ये कहते मैंने बिल नहीं पढ़ा है. तो आई कांट ब्लेम दिस बिकॉज दिस वाज नॉट लिस्टेड. हैड दिस बीन लिस्टेड एज प्रायोरिटी नंबर वन, नॉट ओनली मिस्टर चिदम्बरम, मे बी जयराम, मे बी आनंद शर्मा, मे बी सम, तो नोबडी हैज गॉन थ्रू दिस बिल. I just want to कृपया सीट पर बैठकर रवि जी ने बोला. I'm not taking members time to speak. I'm just wanting to clarify. I'm sure you also explained that from the chair, sir. The ordinances are lapsing on the 12th, and I know you explained it to the opposition that the process, and you also recognize that, sir. Both the ordinances are lapsing tomorrow. मेरा पुनः आग्रह होगा कि चूंकि दोनों ऑर्डिनेंस कल लैप्स हो रहे हैं, इसलिए इस बिजनेस को हम लें. मैं एलओपी से भी आग्रह करूंगा, पूरे हाउस से आग्रह करूंगा इसको लें. आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू, यू नो द इंपॉर्टेंस ऑफ दिस. आई एम हैप्पी कि यू ऑल हैव एग्री टू डिस्कस इट, बट प्लीज सी द इंपॉर्टेंस ऑफ द ऑर्डिनेंसेस. प्लीज अगेन आई विल अपील टू एलओपी एंड ऑल अदर लीडर्स इंक्लूडिंग लीडर्स, लेट अस फाइंड आउट मी. सदन की कार्रवाई 3:10 तक के लिए स्थगित की जाती है.